Assalamu alaikum students, I'm your teacher Simra and today we are going to learn about the genders. This is unit 7 and the date is 18th June 2020 and the day is Thursday. The unit's name is gender. So what is gender? Actually gender is male or female form of noun, okay? Whether the noun is male or female. कि क्या नाउन मुज़क्कर है या मोनस है. जैसे आपने उर्दू में मुज़क्कर मोनस पढ़े हैं उसी को हम जेंडर कहते हैं. ओके सो जेंडर्स दो तरह के होते हैं, एक मेल एक फीमेल या फिर एक मैस्कुलिन और फेमिनिन. मेल फीमेल और मैस्कुलिन फेमिनिन एक ही चीज़ है. ओके मैस्कुलिन मेल को कहते हैं और फेमिनिन फीमेल को कहते हैं. सो लेट्स स्टार्ट. Look at the picture. Okay, class, this is your page number 48, okay? Look at the picture. Okay, pictures ko dekhen and read them. Grandfather Paul, brother Joe, mother Kate, father Tom, grandmother Mary, sister Lily. Okay, these all are the names. Grandfather ka female grandmother, brother ka female sister, मदर का मेल फादर. ओके जोज फैमिली. अब जो की फैमिली में मेल और फीमेल बता रही है कि मेल्स कौन है फीमेल्स कौन है. ये जो की फैमिली है. ओके ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर, फादर मदर, ब्रदर सिस्टर. जेंडर टेल अस वेदर अ पर्सन इज अ मेल और फीमेल. जेंडर हमें बताता है कि एक बंदा मेल है या कि फीमेल है, लड़का है या लड़की है. Different words are used to tell us the genders of a person. और किसी का भी gender बताने के लिए बहुत से different words use होते हैं. Okay? Like page number 49. Read and learn. That boy is my nephew. वो लड़का मेरा भांजा है. Male, male. ये दोनों male हैं. This girl is my niece. ये लड़की मेरी भांजी है. ठीक है, तो लड़की है तो भांजी, लड़की है तो niece, लड़का है तो nephew. So now, John's uncle is a doctor. John के uncle एक doctor हैं. Uncle is a male. And John's aunt is a nurse. और John की जो aunt हैं जो कि female हैं वो एक nurse हैं. The nurse's husband is a doctor. Nurse के जो husband हैं वो doctor हैं. The doctor's wife is a nurse. और जो doctor की जो wife हैं वो एक nurse हैं. Wife is female. Husband is male. Okay? The king lives in the palace. King जो है वो एक palace में रहता है. The queen lives in the palace. और queen भी palace में रहती है. Queen is female and king is male. The prince is very playful. Prince जो है वो बहुत ज़्यादा खेलने वाला है. Prince is male. The princess is very cheerful. Princess जो है वो बहुत खुश मिजाज है, means खुश रहने वाली है. Princess is female. Mr. Jones has a son. So Mr. is used for a male and son is a male. Son भी लड़का होता है, Mr. भी लड़कों के लिए यूज होता है. Mrs. Brown has a daughter. Mrs. Brown has a daughter. Daughter. So Mrs. is used for girls or females and daughter is used for also daughter is also female. बेटी को daughter कहते हैं. The bridegroom is handsome. Bridegroom एक अच्छा दिखने वाला इंसान है. Handsome means प्यारा अच्छा. And bridegroom दूल्हे को कहते हैं, उस बंदा वो बंदा जिसकी शादी हो रही है. So he is a male. दूल्हा मेल होता है ना, लड़का होता है. The bride is pretty. और bride जो है वो बहुत प्यारी है. Pretty means beautiful, प्यारी. Bride बहुत प्यारी है. So bride is female. Bride लड़की होती है ना, तो female हो गई. The emperor rules the kingdom. Emperor हम कहते हैं king को या फिर हुक्मरान को. okay? So emperor जो है वो kingdom पे rule करता है, means kingdom का हुक्मरान है, kingdom का ruler है. Emperor king को कहते हैं, तो king male होता है. The empress prepares the feast. Empress जो है, empress कौन होती है, जो मलका होती है, तो वो क्या करती है, दावत तैयार करती है. फीस्ट कहते हैं दावत को, कोई भी बड़ा सा जब खाना होता है ना बहुत ज़्यादा लोगों का, तो उसको फीस्ट कहते हैं. सो एम्प्रेस जो है फीमेल है और एम्परर मेल है. सो क्लास पेज नंबर 50 एंड एक्सरसाइज नंबर 14 इज़ फॉर योर होमवर्क.
man, woman, okay? You have to fill these blanks. But before this, I'm gonna read page number 52 to you, okay? You have to learn page number 52. Learning of page number 52 and exercise of page number 50 is your homework. Let's read males and females. Genders tell us where whether a person is male or female. Gender हमें बताते हैं कि क्या कोई person male है या female है. Different words are used to tell us genders of a person. और किसी भी बंदे के genders पता करने के लिए बहुत से different words होते हैं. Male, female. Actor, actress. Actor कहते हैं जो लड़का actor होता है और actress कहते हैं जो लड़की होती है. Author, authoress. किताबें लिखने वाला, किताब लिखने वाली. ओके, ऑथर और ऑथरेस. बैचलर, स्पिनस्टर. बैचलर वो लड़का जिसकी शादी नहीं हुई होती, गैर शादीशुदा, और स्पिनस्टर गैर शादीशुदा लड़की. बॉय, गर्ल. लड़का, लड़की. ब्राइडग्रूम, दुल्हा. ब्राइड, दुल्हन. ब्रदर, भाई. सिस्टर, बहन. एम्परर, एम्प्रेस. बादशाह, मलका. ओके, फादर, मदर. वालिद, वालदा. ग्रैंडफादर, ग्रैंडमदर. दादा, दादी या नाना और नानी. हस्बैंड, वाइफ. शौहर और बीवी. किंग, क्वीन. बादशाह और मलका. मैन, वुमैन. आदमी, औरत. मैनेजर, मैनेजर्स. मैनेजर, हैव यू एवर सीन मैनेजर? मैनेजर इज़ द वन हु मैनेजेस ऑल द मैटर्स. जो किसी भी ऑफिस, रेस्टोरेंट या किसी भी जगह पर सारे मामलात को देखे उसको मैनेजर कहते हैं, मैनेज करे जिनको. ठीक है. नेफ्यू, नीज. भांजा, भांजी. पुलिसमैन, पुलिस वुमैन. जो मेल पुलिस होता है उसको पुलिसमैन कहते हैं, जो फीमेल होती है वो पुलिस वुमैन होती है. प्रिंस, प्रिंसेस. शहजादा, शहजादी. सन, डॉटर. बेटा, बेटी. स्टीवर्ड, स्टीवर्डेस. ओके, हैव यू सीन वेटर? वेटर्स देखे ना आपने रेस्टोरेंट में. यू ऑल हैव सीन वेटर्स इन द रेस्टोरेंट्स. सो जस्ट लाइक द वेटर, देर आर स्टीवर्ड एंड स्टीवर्डेस इन द ऑन द एयरप्लेन वन एवर यू आर टेकिंग अ फ्लाइट. ओके, जब भी आप उस पर होते हैं, एयरप्लेन पर होते हैं, जहाज पर, हवाई जहाज पर, तो वहाँ पर जो फ्लाइट में आपको अटेंड करते हैं, जो आपको होस्ट करते हैं, वो आपके स्टीवर्ड और स्टीवर्डेस होते हैं. अंकल, आंट. मीन अंकल और आंटी आपके. वेटर, वेटरेस. द वन हु सर्व्स फूड एंड अदर क्रॉकरी ऑन द रेस्टोरेंट्स आर कॉल्ड वेटर एंड वेटरेस. विजर्ड, विच. जादूगर और जादूगरनी. सो दिस वॉज, दीज आर द मेल एंड फीमेल्स और मैस्कुलिन फेमिनिन्स. यू आर जस्ट गोना सी दीज. And by help of this, you are just going to solve exercise number 14. Exercise number 14 is for your homework. I hope you do your homework regularly. Keep safe, stay at home. Allah Hafiz.